अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ऑन दी स्मार्ट फूडी। मैं बहुत दिनों के बाद आई हूँ और मसरूफियत बहुत थी। मेरे जो जितने भी मुस्लिम्स व्यूअर्स हैं वो अच्छे से जानते हैं कि रमज़ान इज़ अराउंड द कॉर्नर। उसकी तैयारियों में मसरूफ़ हैं। अभी बहुत मुश्किल से मैंने टाइम निकाल के वीडियो अपलोड करने के लिए बैठी हूँ। सो लेट्स किक ऑफ। ये ग्रिल चिकन है, ये वाइट आलू गोश्त सैलेड है, ये तंदूरी पराठे हैं, तंदूर की रोटी है। लेट्स किक ऑफ।